आप माननीय स्वास्थ्य मंत्री से शिकायत करेंगे इस हॉस्पिटल की? मैंने सामान रूप से बात की है, रास्ता निकाला है। कल सामान आप लाश दे दो सर उसके पहले। अरे पहले बैठे यही पे बात ही नहीं है। हम यही रात भर बैठे रहेंगे, हम आपके बंधक रहेंगे, हम आपके बंधक रहेंगे। लाश आप उसको दे दो, हम आपके बंधक रहेंगे। पहली चीज तो ये बॉडी पे राजनीति इसलिए नहीं हो रही है, बॉडी पर लाश का साथ हो गई है। बॉडी मिल रही है, इसके बाद तो बात सुनोगे। वो गाड़ी कौन दे रहा है?